the minimum possible value of x square minus 6x plus 10 will be what? तो गाइस सबसे पहले हमें क्या करना है, एक्स स्क्वायर माइनस 6x प्लस 10 को सिंप्लीफाई करना है, राइट? तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं? सो वी कैन राइट इट दिस वे दैट एक्स स्क्वायर माइनस 2 इंटू ए विच इज एक्स इंटू बी विच इज 3, सो प्लस का 3 स्क्वायर विच इज 9 एंड देन 1 को हम सेपरेट करके लिख सकते हैं, यानी दिस पर्टिकुलर थिंग कैन बी रिटन एज x माइनस 3 का होल स्क्वायर, राइट? दिस वे वी कैन राइट इट प्लस 1, राइट? सो अगर हम ध्यान से ऑब्जर्व करें तो x माइनस 3 का होल स्क्वायर है, तो आप अगर इसको 3 माइनस एक्स भी लिखते हो यानी माइनस 1 कॉमन भी निकालते हो तो भी बात एक ही है, यानी दिस पार्ट कैन बी रिटन एज 3 माइनस एक्स का होल स्क्वायर, ओके, प्लस 1 एंड अपॉन में है 3 माइनस एक्स, दिस इज व्हाट वी आर हैविंग। अब अगर हम इसको सेपरेट करके लिखते हैं तो हम इसको लिख सकते हैं 3 माइनस एक्स प्लस 1 अपॉन 3 minus x. This is what we can write. Now, question says x is less than 3. Okay. So, when x is less than 3, that means this part will be positive. ये पूरा हमारा positive होगा. So, हमें ये पता होना चाहिए for positive real numbers, a number and its reciprocal, when we are taking sum of that, then this result will be greater than equals to 2. यानी इसकी minimum value जो आएगी, a plus 1 upon a की minimum value जो आएगी, that will be 2, right? So my correct answer is C option.